तो दोस्तों स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। आज अपन जो चीज़ लाए हैं वो इस हेलमेट पे लगने वाला है। हेलमेट माउंट है जो अपन को समथिंग 500 रुपये के अंदर पड़ा है। इसके अंदर क्या क्या अपन देखते हैं। ये हेलमेट माउंट है जो सीधा इसके ऊपर यहाँ पे लगेगा। ये इसके अंदर जाएगा और यहाँ पे जो अपना फ़ोन लगेगा। तो आज हम अपने फ़ोन से व्लॉगिंग करेंगे बाइक के ऊपर। तो सबसे पहले इसको सेट कर देते हैं हेलमेट के ऊपर लगाने के लिए। ये मेरे एक्शन प्रो कंपनी का है, मेड इन इंडिया का है। इसको यहाँ पे ऐसे लगाने का है तो लगाता हूँ मैं। सेट करते हैं तो ये इसको नीचे जाने देना इन दोनों को और इनको अंदर से एकदम अच्छी तरह यहाँ से इसके अंदर डालेंगे। तो ये मैं करता हूँ फिर तो देखो अपने ये माइक यहाँ पे सेट कर दिया है, चैन माइक। अब अपना फ़ोन लगाते हैं यहाँ पे। फ़ोन के लिए इसको थोड़ा खोलना पड़ेगा। खोलता हूँ इसको। खोलने के बाद थोड़ा और तो ये देखो अपना फ़ोन लग चुका है यहाँ पे एकदम बढ़िया तरीके से। तो अब अपने फ़ोन से अपन चालू करेंगे, बाइक का वीडियो बनाएंगे। ये देखो ये हेलमेट है, ISI हीरो का हेलमेट। ये अपना फ़ोन पूरा सेट हो चुका है। अब चलते हैं अपनी बाइक की तरफ एंगल में। तो दोस्तों आप ये देख रहे हो, ये जो अब ये वीडियो है जो अब मेरे फ़ोन से लिया हुआ है, माइक सेट से हेलमेट से। अब मैं दिखाऊंगा आपको रोड के ऊपर के फ़ोन से कैसा वीडियो आता है। ये जो अब आप देख रहे हो ये पूरे अपने मेरे फ़ोन से आईफोन से लिया हुआ वीडियो है। तो आप अब मान लो कि आप सस्ते सिर्फ 500 रुपये के अंदर आप अपना पूरा GoPro, जैसे 50,000 का GoPro आता है तो आपको GoPro लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ओनली फॉर 500 रुपये में ये पूरा सेटअप आ जाएगा। फिर आपका अपना फ़ोन हो, उस फ़ोन से ये पूरा एकदम सेट हो जाएगा। तो इसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं है, सिर्फ 500 रुपये का खर्चा है। 500 रुपये खर्चे के अंदर आप पूरा मतलब इसका पूरा सेटअप आ जाएगा। आपको बाइक होनी चाहिए। अब आप ये देख रहे हो ये वीडियो है तो मेरी फ़ोन से लिया हुआ है। देखो आप आ रही है ये पूरा है जो मेरे फ़ोन से लिया हुआ है। तो इसमें यही मेन बात है कि आप सिर्फ 500 रुपये खर्चे का सिर्फ 500 रुपये खर्चा है। 500 रुपये कहाँ पे और 50,000 कहाँ पे? क्योंकि 50,000 में GoPro आता है लेकिन हर आदमी GoPro नहीं कर सकता। इसलिए अपने लिए सिर्फ ये 500 रुपये आप खर्च करो, चैन सेट आप मंगवा दो। जो भी आज भाई है जो मोटर ब्लॉग बनना चाहता है, मोटर ब्लॉग खाई सकता है, तो उसके लिए ये 500 रुपये का सिर्फ चैन सेट है, हर कोई आदमी खरीद सकता है। तो बस इतना ही कहूँगा कि धन्यवाद। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है। अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर देना, बढ़िया सा कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर भी कर देना। तो सब्सक्राइब कर दो ताकि मैं नए नए वीडियो जो भी डालता रहूँ आपको आगे मिलते जाए। और मैं बाइक के ऊपर ही सब वीडियो डालता हूँ। बस धन्यवाद आपका, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें।